गुड इवनिंग। लीजिए, आज फिर वही आज फिर वही आज वही जो एक पिछली वीडियो में किया था, मैच लगा है। आज फ़र्क यह है कि आज हम जीत रहे हैं, हमें पता है इतना ह्यूज स्कोर बन गया है और पॉजिटिव मूड में, और एक वीडियो भी बना रहा और मेरे सामने मैच आ रहा है और संगीत बज रहा है, तो मैं आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो वीडियो है उसमें ये बताना चाहूँगी, जैसे खांसी पर है आज, तो खांसी कफ तो वो ड्राई भी होती है और लूज भी होती है और वगैरह, लेकिन उसमें एक पर्टिकुलर टाइप की खांसी होती है जिसे हम हुपिंग कफ बोलते हैं, कुत्ता खांसी। तो अगर उसका नाम ना भी हमें पता हो, उसके सिम्टम्स से ही हम दवाई दे देते हैं। और ये मैं फिर वाज़ेह कर दूं कि हुपिंग कफ में भी सबकी एक दवाई नहीं होगी। अलग अलग किस्म की हुपिंग कफ होती है और अलग अलग किस्म की दवाई निकलेगी। इसके अलावा कौन सी पोटेंसी देनी है, अगर तो शुरू में है तो 30 की पोटेंसी देनी पड़ेगी। अगर ज़्यादा पुरानी हो गई है और मरीज़ आपके पास देर से आया है तो उसकी नेक्स्ट पोटेंसी 200 देनी होगी। या ऐसे भी हो सकता है कि पहले 30 की दे के देखिए कितना असर होता है और उसके बाद वो 200 की रिपीट हो सकती है, दोबारा दी जा सकती है। और मैं एक और बात वाज़ह करूं, अंग्रेज़ी दवाई जब रिपीट करते हैं तो वो इसलिए रिपीट करते हैं कि वो दवाई बार बार देनी पड़ती है, क्योंकि दवाई क्योर करती है। जो दवाई आपका एलोपैथिक डॉक्टर देता है वो उसका कुछ असर होता है, तो वो बार बार देनी पड़ती है कि वो दवाई ठीक करती है। लेकिन होम्योपैथी में दवाई का काम तो ख़त्म हो जाता है, उसके बाद जिस्म खुद, जो हमारा शरीर है, हमारी जो वाइटैलिटी है, वही ठीक करती है। तो इसलिए जब मैं बार बार पहले भी कहा है कि जब ही एक्शन शुरू हो गया है और बंदा ठीक होना शुरू हो गया तो हम दवाई बंद कर देते हैं, क्योंकि वो जिस्म अपने आप को दुरुस्त कर रहा है, अपने आप को ठीक कर रहा है। तो ये नुक्ता ज़रूरी है कि होम्योपैथी में आपका शरीर खुद अपने आप को ठीक करता है। वो जो हमारी दवाई है वो शरीर को जगाती है उसको। चलिए, अब आप जो मैं आपको किस्सा सुनाने लगा हूँ वो हुपिंग कफ का है। हम सिनेमा रोड में रहते थे बटाले में, तो हमारे अक्रॉस, जब हम ऊपर रहते हमारे अक्रॉस एक और कुछ रहते थे पड़ोसी, और उसकी बेटी और मेरी बेटी वो इकट्ठी पढ़ने जाया करते थे। चलिए, ये तो है वही बात। तो एक दफ़ा की बात है कि चंद रातें हमने नोट किया कि वो बच्ची खांसती है और उससे वो स्कूल भी नहीं जा रही थी। तो हमने अंदाज़ा भी लगा लिया कि जिस किस्म की कफ आती है, तो खैर हमारी बेगम साहिबा ने उस बच्ची की माँ को खिड़की से बुला के कहा, भाई क्या बात है। तो उसको कहा कि भाई हमसे आके ना ज़रा आ जाए, मिल जाए। तो वो मिलने आ गई। तो उसने आके बताया कि ये है। तो मैंने कहा, उसने कहा कि बच्ची को ले आए। मैं कहा, नहीं, लाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप मुझे बता दीजिए। तो उसने बताया कि ऐसे खांसी आती है और उसके बाद कफ आती है, और वो जो कफ बाहर निकलती है तो वो निकलती नहीं है, उसको टिश्यू पेपर से पकड़ के या किसी और तरीके से निकालनी पड़ती है।
इतनी चीड़ी होती है, इतनी वो निकलती ही नहीं है बड़ी मुश्किल से, और उसका चेहरा लाल हो जाता है और बेदम हो जाती है, बेजान हो जाती है, उसमें जान नहीं रहती। तो बताया अभी कुछ दिन हो गए हैं, तो उनको नहीं पता था कि हम दवाई दे लेते हैं, हम ले, तो कहे दवाई तो बहुत दी है हमने। तो हमने उसको जो दवाई सिलेक्ट किया, मैं अब उसको नाम बता देता था। उसका नाम है कोकस काकटी, कोकस काकटी। तो और वो मैंने, क्योंकि ज़्यादा दिन नहीं हुए थे, और हमने वो सिर्फ 30 की पोटेंसी सेलेक्ट की, और वो हमने उसको एक खुराक दे दी 30 की। और तो कहने लगे बाकी दवाई में कि जो आपके पास अंग्रेज़ी दवाई है उसको आप जाने दीजिए, बस इसका असर देखिए। तो वो दवाई हमने शाम को ही उसको दे दी, ताकि उसको ज़्यादा दौरा रात को पड़ता था। तो वो रात आते आते उसका इतना असर हो गया कि उस पर कुछ काम वो कर गई, और इतनी तंग नहीं हुई जितनी के होती थी हुई। उसको आई, वो कफ भी आई, उनको खींच के निकालनी भी पड़ी तो टिश्यू पेपर से, लेकिन उतनी ज़्यादा तंग नहीं हुई। चलो, ये रात गुजर गई, तो अगले दिन वो जैसे कि होता है कि जी और दवाई, मैं क्या और दवाई देनी ही नहीं, यदि मतलब दोगे नहीं तो फिर किमें होएगा। मैं समझाता हूँ कि इस बड़ी दवाई का है ये असर हो गया, हुणे देखना कि अज रात नूं उन्होंने किन्नी होंदी, कि दवाई बिल्कुल नहीं देनी। मैं कहा दसता ना, दवाई बिल्कुल नहीं देनी, ये वेखांगे कि किन्ना असर होया किन्ना नहीं होया। ए लो एक पुड़ी मैं तुम दे देना, ये रख लो। तो जिन्नी पिछली रात खांसी हुई, जे नहीं हुई तो चलो चंगा भला, तो जे हुई थोड़ी जी तो दवाई देनी ना, जे उस तो घट हुई है तो दवाई नहीं देनी। सो उन्होंने यो ही किया, तो मैनू उन्होंने फिर दसिया जो मैनू याद है कि वो कफ उस तो भी बहुत घट हुई, तो उन्हें दवाई वो दूसरी पुड़ी नहीं दी, और वो दूसरी पुड़ी देने की लोड़ भी नहीं पई। मैं एक बार एक फिर गल जाहिर करदा कि जिहदी भी हुपिंग कफ है उन्होंने ये नहीं कि वही तुसी दवाई देनी कोई कोकस काकटी, तो ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਟਾਈਪ ਦੀ ਹੋਏਗੀ तो कोई ਹੋਰ टाइप देंगे उसमें। सो ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ इतना ही काफ़ी है मेरा ख्याल है कि इसमें ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ इंडिविजुअलाइजेशन। एक तो है कि शरीर अपने आप ਨੂੰ ਆਪ ठीक करता है, तो जिस तरह के चलो होर की गल करनी है बहुत ही, तो ये बस सोचने की लोड़ है। ओके, थैंक्स फॉर लिसनिंग। Thanks for listening.